चलो जायरा, हम दोनों रेस लगाते हैं। ओके। रेडी, स्टेडी, गो। जायरा, तुमने मेरे मना करने के बावजूद भी कोल्ड ड्रिंक पी होगी। नहीं मम्मी, उसने कोल्ड ड्रिंक नहीं पी। उसे तो खांसी होती ही रहती है। जायरा, तुम्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही है? जायरा को इनमें से और क्या-क्या दिक्कत होती है? जी डॉक्टर, जायरा भागते व दौड़ते समय खांसती है और खांसी लंबे समय में ठीक होती है। यानी जायरा को चाइल्डहुड अस्थमा है। अस्थमा? नहीं डॉक्टर, जायरा तो सही है, बस थोड़ी सी खांसी तो हुई है, वो भी नेबुलाइजर से सही हो जाती है। बस आप अच्छी सी दवाइयाँ लिख दीजिए। घबराओ नहीं, अस्थमा बहुत किस्मों का होता है और सभी अस्थमा रोगी एक जैसे नहीं होते। मैं जायरा को दवाइयों की फॉर्म में जल्दी असर करने वाले इनहेलर दूंगा। इससे उसे जल्दी आराम मिलेगा और नुकसान भी नहीं होगा। पर डॉक्टर, इनहेलर तो बड़े लोग लेते हैं और मैंने सुना है कि इसकी आदत भी पड़ जाती है। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। इनहेलर पूर्णतया सुरक्षित हैं और सांस की एलर्जी के लिए प्राथमिक उपचार है। इस बीमारी का इलाज एक योजना है। अगर आप उस योजना में को पूरा नहीं करते हैं तो आगे ऐसे बच्चों को बहुत सीवियर अटैक आने का भय बना रहता है, जिसमें उसको हॉस्पिटल में भी एडमिट करना हो सकता है। जी डॉक्टर, मैं आपकी बात पूर्णतः समझ गई हूँ और इस बार मैं जायरा की ट्रीटमेंट रेगुलर रखूँगी। अब तू भी समझ ले जायरा। पिंकी प्रॉमिस।